हेलो दोस्तों, ये है कप ड्रिल जो कि इंटास कंपनी का है, जो कि 100 ml की पैकेजिंग में आता है और इसकी एमआरपी जो है 116 रुपये है। इसकी एमआरपी 116 रुपये है, जो कि होलसेल में निकलता है 15 रुपये के समथिंग, 14 या 15 रुपये में निकलता है। और रिटेलर वाले आपको कितने में देते हैं ये आपको अपने मार्केट के ऊपर डिपेंड रहता है कि आप सिटी में रहते हैं या गांव में रहते हैं, तो उस पे डिपेंड करता है। डॉक्टर दे रहा है या मेडिकल वाला दे रहा है, तो ये चीज़ें उस पे डिपेंड रहती हैं। बाकी जो यहाँ से निकलता है वो 12, 13, 14 और 15, लास्ट 16 रहता है ये।